दोस्तों ये इंडिया टेक कंपनी का टावर वाला ब्लूटूथ स्पीकर है। इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या परेशानी है, आपको मैं अभी दिखाने वाला हूँ। देखिए हमने ब्लूटूथ को ऑन कर दिया है। चलिए इसको मोबाइल पे कनेक्ट करके देखते हैं। कनेक्ट करके कोई सा भी एक संग प्ले करते हैं। पहले पेयर कर लेंगे। दोस्तों पेयर हो गया हमारा। अभी एक संग प्ले करके आपको दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये नया है दोस्तों, नया ब्लूटूथ स्पीकर है, हमने खरीदा था ये। कोई सा भी एक संग प्ले करके देखते हैं। दोस्तों इसमें सिर्फ ट्यूटर का वॉइस आ रहा है, लेकिन जो बूफर है वो नहीं बज रहा है। ये नया ब्लूटूथ स्पीकर है बिल्कुल। मैंने इसके पहले से स्क्रू खोल दिए थे ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। आपको साइड में जितने भी स्क्रू दिख रहे हैं उसको सबको खोलना है। बीच वाले में जितने भी स्क्रू है उसको नहीं खोलना है, क्योंकि उसके साथ कंपोनेंट लगा होते हैं अंदर। साइड में जो है चारों तरफ, उसके चारों तरफ का जो स्क्रू खोलना है। देखिए साइड में जो स्क्रू होता है उसको आपको खोल दीजिएगा। बीच का नहीं खोलना है। बीच में आपका ट्रांसफार्मर हो गया कि कंपोनेंट हो गया, अंदर का लगा हुआ रहता है, वो खोल देंगे तो सब निकल जाएगा। बीच का नहीं खोलना है। तो हमने पहले से खोल दिया है सारे नट बोल्ट उसके। स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम उसको खोलते हैं। दोस्तों कई सारे ब्लूटूथ नए नए में बिल्कुल ख़राब निकलते हैं पहले से ही। तो आपको मैकेनिक के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको रिपेयरिंग की थोड़ी सी भी अगर जानकारी है तो आप घर में ही बना सकते हैं उसको मैकेनिक के पास लेके जाएंगे तो खामखा आपको 200-300 रुपये चार्ज कर देगा वो, छोटे से काम के लिए। क्योंकि ये अन है। अन नहीं होता तो फिर हम मैकेनिक के पास लेके जाते या कुछ करते। ये अन है, हम घर पर ही इसको बना सकते हैं। देखिए जो बूफर का वायर है ना, जो अंदर से आया हुआ है, आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाते हैं। ये देखिए ये ट्रैक है जो बिल्कुल उखड़ गया है। देखिए सब कुछ सही है, बिल्कुल सही है। ब्लूटूथ स्पीकर बिल्कुल सही है, सिर्फ इसका जो ट्रैक है ये उखड़ गया है। इसी वजह से वो बूफर नहीं बज रहा, सिर्फ ट्विटर का साउंड आ रहा है। अभी फिर से कनेक्ट करके हम चेक करेंगे इसका। और जो उखड़ गया है उसको तो लगा के देखेंगे बूफर बजता है कि नहीं बजता है। बिल्कुल नया है ये ब्लूटूथ। देखिए दोस्तों जैसे ही मैं स्क्रू ड्राइवर कनेक्ट करता हूँ तब बूफर बजने लगता है। आपका कुछ नहीं है, सोल्डिंग आयरन लेके थोड़ा सा उधर टाँका लगा देना है, आपका ब्लूटूथ स्पीकर बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।